I know the financial situation of the state. Sir, I would say that we can just have a meeting with all the education institutes, and we can have a roadmap as to how we would be clearing this amount. Let us take 2 years, 2.5 years, but some assurance needs to be given ke installments mein aapko denge paise, karenge isko. Sir, now what is happening? The institute are holding back the certificates of the students who have completed their course. Sir, if they give the certificate, sir, earlier what happened, sir? For the year 2018, all the scholarships were rejected by the BRS government. Bol diye ke hum ye saal ka scholarship nahi de rahe, and the colleges had to lose that fees, and the student took the certificates and went away. Recently, Honorable Chief Minister Saab had a meeting with the technical education colleges, management and everything. He spoke to them. He said, don't worry, we will clear all the arrears of 24 and 25. My friend is very intelligent. He said 24, 25. He never said, what about 23? He never said about 22. He never said about 21. He never said about 20 and 18. Sir, Honorable CM, sir, the government is a government, sir. And a decision taken by the government is a decision which today A is there, tomorrow B will be there. It has to be continued, sir. Sir, we have to. Sir, they gave an assurance. The students believed them. The colleges trusted their word. If you say, I have to ask them, where will they get it and give, sir? How will they give, sir? तो ले लेते हैं सर आप हम कुछ बना तो ठीक है सर वी विल फॉरगेट अडानी वी विल गो हियर देन सर आई रिक्वेस्ट सर प्लीज सर सर अबाउट मेडिकल एंड हेल्थ सर सर नेशनल हेल्थ पॉलिसी सेज दैट 8% ऑफ स्टेट बजट शुड बी एलोकेटेड फॉर हेल्थ डिपार्टमेंट एज पर द वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन रिक्वायरमेंट द गवर्नमेंट has to increase the budget allocation on health to at least 2.5% of GSDP to meet its objective requirement of 3.5 beds per 1,000 people, sir. Sir, this is very important, sir. Honorable Speaker, sir. Sir, there are some guidelines, sir, which needs to be followed to have a good health care, sir. So, uske liye ye hai, sir, 3.5 beds for 1,000 people, sir. We need to follow these guidelines. Sir, none had followed this guideline, sir. I remember when I was a member of assembly in Andhra Pradesh, sir, the then Dr. Y.S. Rajshekhar Reddy Saab was the chief minister. He also was a medical graduate. He was an MBBS. He was a doctor. When I spoke to him and I told him what does the World Health Organization requirement says, what are the laid down norms, then he said, Akbar, you're very right. It's very good. Kindly give me that paper. From today, my government will start working on this, sir. So we need to work on this, sir. Sir, like khuda na khasta agar phir se COVID ki jaisi bimari agar aati hai, we should not lose life, sir. Life is very precious, sir. I know what life is. I know what life is, sir. Zindagi ki khimat kya hai mujhe malum, sir. I know it. I have seen death, sir. And I came back. Sir, we have to protect life, sir. Sir, slowly we can start. Increase the allocation in the health sector. And slowly we can go, sir, and we have been demanding and requesting about Usmania Hospital, sir. Sir, Usmania Hospital is the lifeline for the sick and ill patients of old city, Musi ke uspar. Sir, Usmania ka kuch kariye, sir. Usmania dawa khane ko banaiye, sir. Usko revive kariye, sir. It's a beautiful structure, sir. Okay, Mantri. थैंक यू सर अकबरुद्दीन ओवैसी मेरा कितना अच्छा दोस्त है मैं बोलने का ज़रूरी नहीं है अकबर साहब ने कहा मगर मेरा अच्छा दोस्त को मैं एक यकीन दिलाना चाहता हूँ 10 साल गलत दोस्ती करने के वजह से पुराना शहर को एकदम नुकसान हो गया अब सचमुच सही दोस्त को पहचान लिए सही दोस्त के साथ चले तो सब कुछ पुराना शहर ये हैदराबाद शहर इट इज़ नॉट
पुराना शहर, इट्स एन एक्चुअल सिटी, ओरिजिनल सिटी, दिस इज नॉट ओल्ड सिटी, दिस इज ओरिजिनल सिटी, हैदराबाद इज अवर ओरिजिनल सिटी। मगर मेरा दोस्त को मैं ये याद दिलाना चाहता हूँ, हैदराबाद मेट्रो जो भी आए, पिछले सरकार जब राजशेखर रेड्डी जी मुख्यमंत्री था, जो बहस हुआ असेंबली में, उसके बाद जो डिसीशन लिए, जो टेंडर बुलवाए, उसमें मेहताज कंपनी कैसे फेल हो गए, उसके आगे दोबारा कैसा टेंडर हुआ, वो पीपीपी मॉडल कैसे सक्सेस हुआ, मैं बोलना चाहता हूँ कुछ जो मिसिंग लिंक्स है, मैं उनसे तकरार नहीं करना चाहता हूँ, मगर रिकॉर्ड में कुछ लोग मेहनत किए, उन्हीं उन लोगों का भी, वो नेता लोगों का भी नाम अपने रिकॉर्ड में आना है। राजशेखर रेड्डी साहब ने ये प्रपोजल कंबाइंड आंध्र प्रदेश से केंद्र सरकार को रिपोर्ट भेज दिए, मगर वहाँ पर तेलंगाना के शान जयपाल रेड्डी जी अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर, उन्होंने ये पीपीपी मॉडल में वीजीएफ वायबल गैप फंड परमिशन के साथ साथ 1500-1600 करोड़ रुपए वायबल गैप फंड देकर और परमिशन देकर जयपाल रेड्डी साहब ने ये हैदराबाद शहर को मेट्रो ने दिलवाया। राजशेखर रेड्डी साहब ने प्रपोजल किए तो राज्य सरकार से राजशेखर रेड्डी साहब ने प्रपोजल भिजवाए तो केंद्र में अर्बन डेवलपमेंट मिनिस्टर एस जयपाल रेड्डी ने वो प्रपोजल को एक्सेप्ट कर दे के और वायबल गैप फंड 1600 करोड़ ही हैज गिवन। दैट इज हाउ वी हैव गॉट हैदराबाद मेट्रो। सेकंड थिंग, वो जो पीपीपी में 75 किलोमीटर्स बात हुई थी, जो अग्रीमेंट हुआ था 75 किलोमीटर्स में, एलएनटी 69.5 किलोमीटर्स ने पूरी की, गौलीगुड़ा बस स्टैंड से लेकर फलकनामा तक 5.5 किलोमीटर वो टेंडर अग्रीमेंट में है। उनके लिए प्रॉपर्टी भी लिए उन्होंने, उनके लिए वायबल गैप फंड भी ले लिए, फिर भी पुराना शहर को मेट्रो नहीं बनाए। मगर तेलंगाना बनने के बाद जो सरकार हुकूमत में थे वो लोग एलएनटी से एडजस्ट होकर वो नहीं बनाए तो भी मत बनाओ, आपको हम पूरा दे देंगे बोल के पिछले सरकार ने जो धोखा दिया पुराना शहर को, वो धोखे के वजह से 10 साल तेलंगाना राज्य में पुराने शहर को ये मेट्रो रेल नहीं मिला। मैं मुख्यमंत्री बनते ही ये ओल्ड सिटी नहीं है, ये ओरिजिनल सिटी है, जरूर वो शहर में मेट्रो रेल बनाने के लिए मैं एमआईएम सदर साहब असदुद्दीन ओवैसी साहब से और अकबरुद्दीन ओवैसी साहब से दोनों से मैं डिस्कशन कर लेके उसके आगे मैं चंद्रयान गुट्टा में वो जो फाउंडेशन स्टोन जो डालना है वो 5.5 किलोमीटर बनाने के लिए हम एलएनटी से बात किए। मगर एलएनटी पिछले सरकार जो लीनियंस दिए वैसे ही है, यही सरकार से भी कुछ बोले थे, मैं बोला बाबू देखो ये बनाना पड़ेगा नहीं तो चरलापल्ली या नहीं तो चंचलगुड़ा में बैठना पड़ता बोल के मैं एलएनटी कंपनी को सीधा सीधा बोल दिए। और बात रहा दूसरे सेकंड फेज ऑफ मेट्रो, पिछले सरकार ने जो फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट जो हाईटेक सिटी, हाईटेक सिटी से लेकर हैदराबाद एयरपोर्ट तक 32 किलोमीटर्स बनाने के लिए टेंडर भी बुलाए। साहब आपको तो पता है आप वहीं से आए, हर दिन आपको कॉन्स्टिट्यूंसी को जाना है तो वही आउटर रिंग रोड से वहीं से जाते हैं, आपके कॉन्स्टिट्यूंसी अगल बगल में, आप हैदराबाद शहर में बचपन से आप इधर ही पढ़े लिखे, आप इधर का ही है। जो आउटर रिंग रोड है 500 फीट का रोड है, 8 लेन रोड है, जूबली हिल्स, बंजारा हिल्स, हाईटेक सिटी से कोई भी अगर एयरपोर्ट को जाना है तो कार में जाते सर, ड्राइवर भी साथ में नहीं जाते, क्योंकि ये जाके गाड़ी एयरपोर्ट में रख दे के फिर हवाई जहाज में कहीं जाकर काम देख लेके फिर वापस आते, गाड़ी लेकर वापस आ जाते, मतलब कोई वहाँ के कोई गरीब लोग वहाँ से मेट्रो में एयरपोर्ट को जाने वाले नहीं है। मगर उनके जान पहचान के रिश्तेदारों को जो जगह है रियल एस्टेट का वैल्यू बढ़ाने के लिए वहाँ टेंडर बुलाया, काम भी शुरू करने के लिए पूरा सब कुछ कर दिए। उनका बस किस्मत ही है कि राज्य में कांग्रेस सरकार आ गए, आते ही तुरंत मैं रिव्यू किया भाई किस लिए, जूबली हिल्स वाले को, बंजार हिल्स वाले को, हाईटेक सिटी वाले को, 8 लेन रोड है, बड़ा बड़ा सड़क है, गाड़ियों में एयरपोर्ट को जाने वाले को मेट्रो का जरूरी नहीं है, पहले वो टेंडर रद्द कर दो।
क्योंकि ये मास ट्रांसपोर्टेशन वर्ल्ड वाइड कैसे बना है, जो ज्यादा लोग ट्रैवल करते ट्रैफिक जाम को कम करने के लिए, गरीब लोगों को ट्रैवल करने के लिए ये मास ट्रांसपोर्टेशन डिजाइन। अब जुबली बस स्टैंड से लेकर देखो, जुबली बस स्टैंड, सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन, काचगुड़ा रेलवे स्टेशन, नामपल्ली रेलवे स्टेशन, गौलीगुड़ा, जहां जहां ज्यादा लोग फिरते वहां पर मेट्रो रहना, वहां से एयरपोर्ट को जाना, ये लोग नहीं बनाए, क्योंकि उन लोगों का इरादा ही अलग है। इसीलिए हम लोग आते पूरा मेट्रो का रीडिजाइन करवा के, जो नागोल से जो एयरपोर्ट को जाने वाले को, नागोल से एलबी नगर, एलबी नगर से ओवैसी हॉस्पिटल, ओवैसी हॉस्पिटल से चंद्रायन गुट्टा, चंद्रायन गुट्टा से लेकर P7 रोड से सीधा सीधा एयरपोर्ट को दिए। अगर यहां से गए तो 32 किलोमीटर से, चंद्रायन गुट्टा से अगर आप मेट्रो बनाए तो 16 किलोमीटर है। दूसरी बात रहा गौलीगुड़ा बस स्टैंड से हम लोग फलकनामा, फलकनामा से चंद्रायन गुट्टा, क्योंकि वो जंक्शन बना रहे, चंद्रायन गुट्टा से राजेंद्र नगर एग्रीकल्चर कॉलेज, क्योंकि वहां पर हाईकोर्ट भी बना रहे, लोग गरीब लोग गांव से कहीं कोर्ट को आने के लिए रहा तो भी वो ओल्ड सिटी में, वहां पर भी हम मेट्रो दिए। और एलबी नगर से हम लोग हैत नगर तक दिए, और हम लोग चंदा नगर से कुकटपल्ली से आगे, वहां से BHEL रामचंद्रपुर तक हम लोग मेट्रो नया प्रपोजल दिए। और उसके अलावा भी हाईटेक सिटी से फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट, जहां पर अमेरिकन काउंसिलेट है, फाइनेंशियल डिस्ट्रिक्ट से लेकर जो कोकापेट में जो नया शहर बन रहे, जो वहां पर जो गंडीपेट के जो बड़े बड़े बंगले आ रहे हैं ना, वहां तक हम एक्सटेंशन किए, ये सब नियोपोलिस, तो वहां तक भी हम लोग मेट्रो बनवाए। ये सब मिलाए तो 78 किलोमीटर फेज टू, ये 78 किलोमीटर का प्रोजेक्ट रिपोर्ट सब कुछ केंद्रीय सरकार को हम लोग रिप्रेजेंटेशन दे चुके हैं, प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी दे चुके हैं, अभी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बन रहे हैं। उसमें हमारा दोस्त का एक ही शक है कि कौन बनाने वाले, पैसे कहां से आएंगे सर। इसीलिए जॉइंट वेंचर JV मॉडल बिटवीन सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट, दिस इज पॉइंट नंबर वन। द एजेंसी इज गोइंग टू टेक अप दिस वर्क, जॉइंट वेंचर विद गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड एज वेल स्टेट गवर्नमेंट। उसमें 15% गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का शेयर है, 35% स्टेट ऑफ तेलंगाना के शेयर है, और 45% लोन आउट ऑफ FRBM, क्योंकि केंद्र सरकार ने एक बार ये मान लिए तो FRBM के अंदर ये लोन नहीं आएंगे, और 5% PPP मॉडल। ये 100% से हम लोग मेट्रो रेल बनाने वाले हैं अकबर साहब, इसमें हम पक्का प्लानिंग किए। अब बेफिक्र रहो, आने वाले चुनाव से पहले चंद्रायन गुट्टा में मेट्रो में आके आपसे वोट मांगूंगा, मैं वादा कर रहा हूं। अब पिछले दोस्त को 10 साल देके ना, ये दोस्त को 4 साल समय दो, आपके चंद्रायन गुट्टा में मैं खड़े रहकर मेट्रो स्टेशन में आपको वोट मांगेंगे कि भाई इस बार चंद्रायन गुट्टा में कांग्रेस OBC को आपको ज्यादा प्यार है। OBC के बारे में पिछले बार मैं फिशरमैन कम्युनिटी को टिकट दिया, मुद्रास कम्युनिटी को चंद्रायन गुट्टा से, मैं मेरे दोस्त से गुजारिश करूंगा, वो गरीब बेचारे को चंद्रायन गुट्टा से जिताने के लिए भी मैं आपसे गुजारिश करूंगा। तो इसीलिए मेरा टिकट से चुनाव लड़े तो मैं भरू, भाई भाई मैं अभी वादा कर रहा हूँ चेयरमैन साहब, स्पीकर सर आपके सामने, अगर कोडंगल से मेरा कांग्रेस के B-Form लिए तो अकबर साहब को जिताने का जिम्मेदारी मेरी है, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ। साहब का मेरा B-Form, मेरा पार्टी के B-Form ले लिए तो पूरा मेरा ही जिम्मेदार, आने का भी जरूरी नहीं है, नॉमिनेशन के ऊपर उनके दस्तखत ले जाके मैं नॉमिनेशन फाइल करवा देके मैं चुनाव भी नहीं लड़ूंगा, उनका चीफ इलेक्शन एजेंट बनकर मैं कोडंगल में उनको जिता के लेकर आके वहां बिठाऊंगा, वहां पर नहीं इधर बिठाऊंगा, इधर हमारे भाई को हम डिप्टी CM बना लेके यहाँ पर बिठा के, अच्छा जो बजट सैंक्शन है उन्हीं से बजट सैंक्शन करवा देंगे, हमको कोई एतराज नहीं है। इसीलिए ये जो गौलीगुड़ा से फलकनामा, फलकनामा से चंद्रायन गुट्टा तक 2675 करोड़ से मेट्रो बनने वाले,
हम लोग जल्दी से ऑलरेडी लैंड एक्विजिशन काम शुरू हो गए, पैसे भी दिए साहब को। अगर अगर वो इंफॉर्मेशन नहीं है तो मैं पूरा इंफॉर्मेशन सारा अकबर साहब को मैं दूंगा। लैंड एक्विजिशन का काम शुरू हो गए, 2675 करोड़ से गावलीगुड़ा बस स्टैंड से लेकर फलकनामा, फलकनामा से लेकर चंद्रायन गुट्टा तक 7.5 किलोमीटर का जो मेट्रो बनाना है मेरे जिम्मेदारी है। बीइंग एन एमएयूडी एंड चीफ मिनिस्टर ऑफ तेलंगाना, मैं उनको वादा कर रहा हूँ आपके सामने मैं मेट्रो रेल बना के दिखाऊंगा। धन्यवाद सर। अकबर साहब। ऑनरेबल स्पीकर सर, फॉर अ चेंज वी हैड लॉट ऑफ लाइटर मोमेंट्स एंड ऑल द हाउस वाज इनटू लाफ्टर सर, बट आई वुड लाइक टू कम ऑन रिकॉर्ड एंड से दैट आई एम हैप्पी इन माय पार्टी।